हेलो गाइज, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। सो गाइज, अभी ब्लॉग आए हुए 1 सप्ताह हो चुका है और इसका रीज़न ये था गाइज, ये मौसम। गाइज इतना ठंड लग रहा था कि मैं घर से बाहर भी नहीं निकल पा रहा था और मैं सोचा कि घर पे क्या ही ब्लॉग बनाऊंगा। सो इसलिए ब्लॉग आने में थोड़ा सा लेट हो चुका है। अभी मौसम गाइज काफ़ी ठंडा हो रखा है और गाइज मेरे को तो कुछ ज़्यादा ही ठंड लगता है। थोड़ा सा भी ठंड लगता है तो मेरे को ज़्यादा ठंड महसूस होता है। यही सोचता हूँ कि बर्फीले इलाके में मैं कैसे सर्वाइव कर पाऊँगा। मैं तो ठंड के मारे हालत ही ख़राब हो जाएगा वहाँ पे। तो मैं घूमूंगा कैसे, ये सोच के थोड़ा सा टेंशन होता है मेरे को। बट हाँ गाइज़, मैं घूमूंगा तो ज़रूर, कभी मौका मिला तो। ऐसे में गाइज़ टाइम का पता ही नहीं चल पा रहा था। सुबह दोपहर शाम बिल्कुल सेम सेम हो रखा था एकदम। गाइज़ मैं सोचा था गेमिंग चैनल पे भी वीडियो डाला जाए, उस पर मैं 3-4 ही वीडियो अभी अपलोड किया हूँ। सो मैं सोच रहा कि उस पर वीडियो बना करके डालते हैं अपन गेम खेल करके। सो इसके लिए मैंने एक कीबोर्ड भी ऑर्डर किया हुआ है जो RGB लाइट के साथ आता है। सो अभी नीचे चलेंगे तो उसको अनबॉक्स करेंगे। अभी मैंने उसको अनबॉक्स नहीं किया हुआ है। सो नीचे जाते हैं तो उसको अनबॉक्स करते हैं अपने रूम में। ओ भाई साहब, इतना ठंडा हवा चल रहा है, भागते हैं अपन नीचे अब। देखो भाई, साग बेच रहा है ये। मेरे घर भी पापा खरीद चुके हैं साग। देखो भाई, इतनी ठंड में कैसे बेच रहा है घूम घूम के। भाई इसको ठंडा लग रहा होगा बहुत। चल भाई, अब तो साग खाने को मिलेगा। देखो गाइस, अभी लाइट कट चुका है, ये ब्लू वाला बल्ब नहीं जल रहा है। सो मेरे को अभी रिचार्ज करना पड़ेगा। अभी ये वाला बल्ब तो इन्वर्टर से जल रहा है। हमारे एरिया में रिचार्ज वाला मीटर लगा हुआ है। रिचार्ज करने पे लाइट का सप्लाई होता है घर के अंदर। रिचार्ज खत्म होते ही लाइट का सप्लाई बंद हो जाता है। अभी मीटर तक तो लाइन होगा लेकिन घर के भीतर लाइट का सप्लाई नहीं हो रहा है। तो भाई चलते हैं, अभी इसको रिचार्ज करते हैं तुरंत। देखो भाई, रिचार्ज करते ही लाइट आ गया। देखो ब्लू वाला बल्ब जलने लगा। देखो गाइस, अभी के लिए मैं ये कीबोर्ड यूज़ कर रहा हूँ जो वायर वाला है एक। इसके पहले मैं ये यूज़ कर रहा था एक्चुअली में, जो वायरलेस कीबोर्ड था डेल की तरफ से। सो इसका बैटरी डाउन होने के कारण मैं अभी करंटली ये यूज़ कर रहा था। सो गाइस, अब नई वाली कीबोर्ड यूज़ करेंगे। देखो पीछे रखा हुआ है, इसको जल्दी से अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं ये वाला कीबोर्ड कैसा है। सो गाइस, ये रहा बॉक्स। इस बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं हमारा कीबोर्ड कैसा है। इसको भी मैं नीचे ही रख देता हूँ, नीचे ही रख करके अपन इसको ओपन करेंगे। ये अमेजोन से मैंने मंगाया हुआ था और ये मेरे को 999 में पड़ा था, मतलब 1000 में ही पड़ा था ये कीबोर्ड। सो अभी इसको ओपन करते हैं फटाक से। इसको खोलना पड़ेगा, खोलने के लिए मेरे को चाकू लाना पड़ेगा अभी। रुको, मैं चाकू लेके आता हूँ। सो गाइस, ये रहा चाकू। अब इससे इसको अनबॉक्स करते हैं। देखते हैं पहले इधर से खोलने वाला किधर से है भाई इसका। अरे किधर से खुलेगा ये बॉक्स भाई साहब, कैसे पैक करके दिए हो। मेरे को लग रहा है यहाँ से ओपन करने वाला है, यहीं से ओपन करना पड़ेगा। इसको ओपन करते हैं अपन भाई। भाई तो ठंड इतना है, इसमें हाथ कटेगा तो मज़ा ही आ जाएगा। इसलिए मेरे को भाई अच्छे से खोलना पड़ेगा, आराम से। खुल जा। अभी एक हाथ से थोड़ा सा मुश्किल भी पड़ रहा है मेरे को खोलने में। सो गाइज, अभी मैंने इसको यहाँ से कट कर दिया है, यहाँ पे थोड़ा सा बाकी है, इसको मैं काट देता हूँ। कट जा, खुल जा। यस, अभी ये बॉक्स खुल गया। अभी कैसे खुलेगा भाई, ये देखो इसमें कितने इन्होंने पेपर डाल करके रखा हुआ है। कीबोर्ड तो होगा छोटा सा। देखो गाइज, इसमें इतना छोटा कीबोर्ड का बॉक्स है और ये वाला कार्टून इतना बड़ा दिया हुआ था। देखो साइज कंपैरिजन कर लो, अच्छा है। सो गाइज, ये रहा हमारा न्यू कीबोर्ड रेड गियर की तरफ से। MT-01 टूर्नामेंट एडिशन लिखा हुआ है यहाँ पे। सो इसको अपन करते हैं अनबॉक्स जल्दी से। यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, मेम्ब्रेन गेमिंग कीबोर्ड टूर्नामेंट एडिशन प्लेज। यहाँ पे क्या कुछ स्पेसिफिकेशन दिया हुआ है। देखो 3 कलर्स, 19 की एंटी गोस्ट, 1000 हर्ट्ज पुलिंग रेट, एम मीडिया, डबल इंजेक्शन, विंडो लॉक। यार इसको कुछ जल्दी से ओपन करते हैं, मुझसे रहा नहीं जा रहा है कीबोर्ड देखे बिना। यहाँ पे एक सेलो टेप लगा हुआ है, इसको भी काटना पड़ेगा चाकू से।
सो चाकू से इसको अपन काट लेते हैं। कट जा, अब खुल जा सिम सिम। अब इसको खोलते हैं गाइस। भाई एक हाथ से थोड़ा सा मुश्किल पड़ रहा है, तो देख लेना यार। ये रहा भाई। ये क्या है? अरे हट जा। अभी इसमें से मेरे को निकालना पड़ेगा। निकलेगा का भाई कैसे? ओ इधर से निकलेगा। अबे निकल जा भाई। सो गाइस ये देखो, ये रहा हमारा कीबोर्ड। भाई ये तो काफ़ी भारी है, लिटरली भाई ये काफ़ी भारी है यार कीबोर्ड। बटन वगैरह देखो, मस्त लग रहा है भाई। लेकिन अभी तो मेरे को इस पे लिखा हुआ कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है। अब लाइट ग्लो होगा इसमें तो मस्त दिखेगा। ये RGB वाला कीबोर्ड है, तो अब गेमिंग करने में काफ़ी मज़ा आएगा। देखो यहाँ पे भी रेड गियर लिखा हुआ है, और यहाँ पे NCW पता नहीं क्या लिखा हुआ है। ये मेरे को देखना पड़ेगा, मेरे को भी नहीं मालूम है अभी। सो गाइज ये रहा हमारा न्यू कीबोर्ड। भाई ये काफ़ी भारी है, इसका वेट कुछ ज़्यादा ही है, और थोड़ा सा बल्कि भी मुझे दिख रहा है। ये वाला जो दिया है ना हैंड रेस्ट के लिए, ये कुछ ज़्यादा ही बड़ा मेरे को दिख रहा है, बट ओवरऑल मुझे अच्छा ही दिख रहा है। देखो अब इसको रखेंगे अपने टेबल पे और इससे गेमिंग का मज़ा लेंगे। चलो अब इसको हटा देते हैं, सबको साइड कर लेते हैं। पहले इस सब बॉक्स को भी हटा देता हूँ। पहले हट जा, तब तक के लिए इधर मैं साइड कर देता हूँ सब बॉक्स को, बाद में इसको ठीक करेंगे। और ये वाला पेपर भी इधर हटा देता हूँ अपन। अब इस कीबोर्ड को करेंगे अपन टाटा बाय बाय। अब नया वाला कीबोर्ड इस पे ला करके रखेंगे। सो इसको अपन निकाल लेते हैं। इसको बाहर से मैं अटैच किया हुआ था, यहाँ से इसको निकाल लेता हूँ और इसको भी साइड कर देता हूँ इस वाले टेबल पे। और उसके बाद न्यू वाले कीबोर्ड की बारी। यस, अभी मेरे को थोड़ा सा यहाँ पे स्पेस की कमी हो रही है, बट अभी इसी पे काम चलाना पड़ेगा मेरे को। ये वाला टेबल थोड़ा सा छोटा है, सो अब इसको जल्दी से अटैच करते हैं अपने पीसी में और देखते हैं इसमें लाइट कैसे ग्लो होता है। भाई इसकी वायर देखो, इस पे कपड़े जैसा कुछ कवर लगा हुआ है जो काफ़ी अच्छा दिख रहा है, प्रीमियम क्वालिटी का दिख रहा है। सो इसका वायर ख़राब नहीं होगा जल्दी से, बढ़िया है। इसको मैं पीछे से कनेक्ट करूँगा अपने पीसी में, क्योंकि आगे मैं कुछ कुछ अटैच करते रहता हूँ। सो अभी मेरे को पीछे से ही इसको कनेक्ट करना पड़ेगा। अपन को इस साइड देखना पड़ेगा, कोई पोर्ट खाली है उसमें मेरे को लगाना पड़ेगा। ओ भाई साहब किधर लगाऊँ इसको? शिट, मेरे को दिख नहीं रहा है भाई। सो गाइस अभी मैंने थोड़ा सा इसको आगे शिफ्ट कर दिया है, ताकि थोड़ा सा आसानी पड़ेगा अपन लोग को लगाने में। देखते हैं अपन कौन सा पोर्ट खाली है इसमें। अच्छा, इसके बगल वाले में खाली है। देखो अब इसके तो कोई ज़रूरत है नहीं, इसको निकाल दूँ क्या? मैं निकाल ही लेता हूँ इसको। ये वायरलेस कीबोर्ड का ये ब्लूटूथ था, इसको अपन साइड कर लेते हैं। अब वायर वाला इसमें लगा लेते हैं। लगेगा किधर से भाई? नहीं, इसको ऐसे करके लगाना पड़ेगा। चलो अटैच हो गया। अब देखते हैं इसका फर्स्ट लुक। ये देखो गाइस, ये ग्लो होना स्टार्ट हो गया है। अभी रेड कलर का इसमें RGB लाइट दिख रहा है। सो काफ़ी मस्त लग रहा है अभी ये कीबोर्ड। ये ऊपर वाला लाइट अगर मैं ऑफ़ करूँगा तो ये ज़्यादा क्लियर दिखेगा। रुको मैं ऑफ़ करके दिखाता हूँ। अब देखो गाइस, अभी काफ़ी मस्त लग रहा है ये। वाह, अच्छा लग रहा है भाई। इसका कलर भी चेंज करने वाला है ना, तो बाद में मैं इसको एक्सप्लोर थोड़ा सा करता हूँ कैसे इसका कलर वगैरह चेंज होगा। तो मैं कलर भी चेंज करके इसको दिखाऊंगा मैं आपको। अब देखो क्या मस्त सेटअप लग रहा है। अब इस पे देखो गाइस, गेम खेलने में कितना मज़ा आएगा, काफ़ी मज़ा आने वाला है।
गाइज अगर आपने मेरे गेमिंग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर दो। मैं उस पर अब वीडियो डालने वाला हूँ गेम प्ले वाला। सो काफ़ी मज़ा आने वाला है, आपको भी देख करके बहुत ही मज़ा आएगा। सो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर दो अगर नहीं किया हुआ है तो। देखो गाइज इसमें ब्लू कलर का लाइट जलने लगा है जो काफ़ी मस्त लग रहा है। भाई ये कीबोर्ड तो मुझे काफ़ी पसंद आया। अभी से गेम प्ले करके देखूंगा क्या एक्सपीरियंस रहता है इस कीबोर्ड के साथ। गाइज रात के 12 बज चुके हैं और ये वाली ब्लॉग मैं एडिट कर रहा था। भाई बैठ के काम करने में तो और ठंड लग रहा है। भाई लिटरली मेरा हाथ सुन पड़ गया ठंड के मारे। ये ठंड कब खत्म होगा? ठंडा खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है। खैर कोई नहीं, अपन वीडियो बनाते रहेंगे और आप देखते रहना, लाइक कमेंट भी करते रहना। सो गाइस ये वाली ब्लॉग को यहीं खत्म करते हैं। अगर ये ब्लॉग पसंद आए तो लाइक करना, कमेंट करके बताना कि ये ब्लॉग आपको कैसा लगा। और हाँ, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सो मिलते हैं नेक्स्ट वाली ब्लॉग में। टिल देन टेक केयर एंड बाय बाय।